क्या आपने कभी ट्रेन की पटरी के पास खंभों पे लिखे हुए नंबर्स नोटिस किए हैं? आखिर ये नंबर्स क्यों लिखे होते हैं और इनका मतलब क्या होता है? आइए जानते हैं। ट्रेन जर्नी के दौरान आपको ट्रैक्स के पास हर कुछ दूरी पर एक पोल दिखता है जिसमें नंबर्स लिखे होते हैं। ये नंबर्स एक्चुअली लोकेशन मार्कर्स होते हैं, जिसे माइल मार्कर्स भी कहा जाता है। दरअसल ये रेलवे अथॉरिटीज को स्पेसिफिक लोकेशन बताने के काम आता है। अगर किसी ट्रेन को इमरजेंसी में रोका जाए या कोई प्रॉब्लम हो तो ड्राइवर या गार्ड इस नंबर को रेफर करके एग्जैक्ट जगह बता सकते हैं। और अगर मेंटेनेंस टीम को किसी जगह पे काम करना हो या किसी ट्रैक को रिपेयर करना हो तो ये माइल मार्कर्स गाइड बन जाते हैं, जिससे उन्हें आसानी से लोकेशन का पता चल जाता है।